मेरे प्रिय बच्चे, आज मैं तुम्हारे लिए एक महत्वपूर्ण संदेश लेकर आया हूँ। इस संदेश को अंत तक ध्यानपूर्वक पूरे सुनना बच्चे। इसे बीच में अधूरा बिल्कुल ना छोड़ना। मेरे प्यारे बच्चे, मैं जानता हूँ कभी कभी जीवन तुम्हें ऐसे मोड़ पर लाकर खड़ा कर देती है जहाँ सब कुछ होते हुए भी तुम खुद को बिल्कुल अकेला महसूस करते हो। कोई साथ नहीं देता और जो देता था वो भी अब दूर हो चुका होता है। एक वक्त था जब तुम किसी की यादों में जिया करते थे और आज वही इंसान तुम्हारी बातों का जवाब देना भी जरूरी नहीं समझता। दिल में एक खालीपन सा तुम्हारे बस गया है और तुम्हारे हर मुस्कान के पीछे एक गहरी तन्हाई छिपी हुई है मेरे प्रिय। लेकिन सुनो, यही समय है अपने आप को उठाने का, खुद से प्रेम करने का। जिसने तुम्हें छोड़ दिया उसने अपना रास्ता चुना है। अब तुम्हें अपना रास्ता चुनना है। तुम टूटे तो हो पर समाप्त नहीं हुए हो, खत्म नहीं हुए हो। जिनसे तुमने प्रेम किया वो तुम्हारी कमजोरी नहीं थे, बल्कि तुम्हारी मासूमियत का सबूत थे मेरे प्रिय। अब उस मासूम दिल को खुद के लिए धड़कने दो मेरे बच्चे। एक दिन तुम्हारा यह दर्द अवश्य तुम्हारी ताकत बनेगा और लोग कहेंगे कि इसने सब कुछ सहा लेकिन फिर भी यह मुस्कुराता रहा। तो उठो मेरे प्रिय, आंखों में आंसू हो तो बहने दो, पर दिल में उम्मीद जिंदा रखो, क्योंकि तुम अकेले नहीं हो। कोई ना कोई कहीं ना कहीं तुम जैसे ही किसी के इंतजार में बैठा हुआ है मेरे प्रिय। मेरे बच्चे, मैं जानता हूँ लोग कहते हैं कि वक्त सब कुछ बदल देता है, पर क्या वक्त उन यादों को मिटा सका है जो दिल में बसी हुई होती हैं? क्या वो आवाज़ भूली जा सकती है जो अब भी रात के सन्नाटे में तुम्हारे कानों में गूंजती है? जिस इंसान से हर दिन की शुरुआत होती थी तुम्हारी, आज वही तुम्हारी दुआओं में शामिल है, लेकिन दूर है, बहुत दूर। कभी कभी सोचता हूँ कि तुमने इतना प्रेम किया, फिर भी तुम्हें तुम्हारा प्रेम इतना तकलीफ दे रहा है और तुम भी सोचने लग जाते हो कि क्या मैंने उसे ज़्यादा तो नहीं चाह लिया, या फिर उसकी चाहत बस वक्त की थी। मेरे प्रिय, जब उसने कहा था हम हमेशा साथ रहेंगे, तो क्या वो सिर्फ लफ्ज थे? क्योंकि आज तुम तो उसके बिना हर पल जी रहे हो। मैं जानता हूं मेरे प्रिय, तुम टूट गए हो, लेकिन बिखरे नहीं हो, क्योंकि अब तुम्हें समझ आता होगा कि प्रेम किसी और के साथ नहीं, पहले खुद से होना चाहिए। और जब तुम खुद से सच्चा प्रेम करते हो तो कोई भी दर्द तुम्हें हरा नहीं सकता। आज भी उसकी यादें आती होंगी, पर तुम्हें अभी भी मुस्कुराना है, क्योंकि मैं जानता हूँ जो चला गया उसका जाना ही बेहतर होता है मेरे प्रिय। मैं जानता हूँ कि कभी कभी तुम्हें ऐसा लगता है जैसे इस भीड़ भरी दुनिया में तुम एक नाम हो, बस एक चेहरा हो जिसे कोई देखना नहीं चाहता। सब व्यस्त हैं और
तुम बस खामोशी से सब महसूस कर रहे हो। तुम्हारी मुस्कान भी तुम्हें नकली लगने लगी है, और हर बार जब तुम किसी से कुछ कहना चाहते हो, कुछ समझाना चाहते हो, तो सामने वाला तुमसे कहता है कि मत सोचो इतना, सब ठीक हो जाएगा। तब तुम सोचते हो, लेकिन कैसे? क्या किसी ने कभी भी तुम्हारी रातों की तड़प देखी है? क्या किसी ने तुम्हारी आंखों में वो इंतजार महसूस किया है जो किसी अपने के लिए हर रोज पनपता है? शायद नहीं मेरे प्रिय, क्योंकि इस दुनिया में हर कोई अपनी ही लड़ाई में व्यस्त है। पर अब बहुत हुआ, अब तुम अपनी लड़ाई खुद लड़ो मेरे प्रिय। अपने लिए जीना सीखो। वादा करो कि अब मैं खुद के लिए जीऊंगा। अब किसी से उम्मीद नहीं रखूंगा, क्योंकि अब मैं खुद ही अपनी उम्मीद बनूंगा। मेरी खामोशी मेरी ताकत है, और मेरा अकेलापन मेरी सबसे बड़ी सीख। मेरे प्रिय, कभी कभी सबसे बड़ा दर्द वो होता है जो शब्दों में नहीं कहा जा सकता। बस आंखें नम हो जाती हैं, दिल भारी सा लगता है, और एक अजीब सी चुप्पी भीतर उतर जाती है। मैं जानता हूं कि तुमने उसे टूट कर चाहा था, हर दिन, हर रात, हर पल, लेकिन शायद तुम उसकी जरूरत नहीं थी। मेरे बच्चे, मैं जानता हूं कि तुम उस छोटी छोटी बात में हमेशा उसे ढूंढते रहे, जहां वो कभी था ही नहीं। उसकी हंसी, उसकी बातें, उसकी नाराजगी, सब कुछ तुम्हारी यादों में रह गई हैं। उसने तुमसे वादा किया था कि वो कभी नहीं बदलेगा, लेकिन समय के साथ उसने सब कुछ बदल दिया। लेकिन वो एक चीज नहीं बदल पाया, जो तुम्हारा प्रेम है, उसे वह कभी नहीं बदल पाया। मेरी प्रिय, अब तुम्हें समझ आया होगा कि किसी के लिए खुद को मिटा देना प्रेम नहीं होता, बेवकूफ़ी होती है। जो तुम्हें समझ ही नहीं सका, वो तुम्हारे प्रेम का हकदार कैसे हो सकता है मेरे बच्चे? मैं अब उसे तुम्हारे पास लौटा भी दूं तो तुम्हारे मन में वो प्रेम नहीं रहेगा। मैं जानता हूं अब तुम भी उसके लौटने का इंतजार नहीं करोगे, क्योंकि अब तुम खुद को जोड़ोगे, खुद से प्रेम करोगे, क्योंकि अब तुम्हें किसी और की जरूरत नहीं है जो तुम्हें बताए कि तुम कितने कीमती हो। मैं जानता हूं कि तुम थक गए हो। कभी कभी ऐसा लगता है कि अब और नहीं सहा जाता, अब और नहीं लड़ा जाता, अब बस थक गया हूं। दिल की वो बातें जो कभी किसी से कहने का मन करता था मेरे प्रिय, अब तुम्हारा मन नहीं करता। लेकिन तुम्हारे पास ऐसा लगता है कि कोई सुनने वाला ही नहीं है। लेकिन मेरे प्रिय, तुम वह बातें मुझसे कह सकते हो, मैं सुनूंगा तुम्हारी बातें। किसी अन्य से कहने की क्या आवश्यकता है? हर बार हंसने की कोशिश करते हो तुम, लेकिन अंदर तुम्हें बहुत टूटा हुआ महसूस होता है, जैसे हर पल कुछ टूट रहा हो। मेरे प्रिय, तुम हमेशा से उसके लिए उपलब्ध रहते थे, उसका मुस्कान, उसके सहारे बन करके। लेकिन जब तुम्हारी बारी आई तो सबने मुंह मोड़ लिया है। तुम्हारे आंसू किसी को दिखाई नहीं देते, तुम्हारी तड़प किसी ने महसूस ही नहीं की। और अब जब तुम अकेले बैठे हो तो बस एक ही सवाल तुम्हें सता रहा है कि क्या मेरी भी कोई कीमत थी? लेकिन शायद अब समय आ गया है मेरे प्रिय, अपने आप को फिर से खोजने का, अपने आप को फिर से समय देने का, खुद को समझने का। क्योंकि अगर तुम खुद को ही ना समझ सके तो किसी और से क्या उम्मीद रख सकते हो?
ये दुनिया अपने मतलब के हिसाब से बदलती है, लेकिन अब तुम्हें खुद के लिए जीना है। मेरी प्रिय, खुद से कहो, हाँ मैं थक गया हूं, लेकिन रुका नहीं हूं। मेरे बच्चे, सब कुछ अवश्य बदल जाएगा। कभी कभी तुम किसी के लौट आने का सालों इंतजार करते हो मेरे भी। हर दिन दिल यही पूछता है तुमसे, क्या उसे भी मेरी याद आती होगी? क्या एक बार वो भी पीछे मुड़कर देखता होगा? और फिर एक दिन वो लौट आता है। वही आवाज, वही चेहरा, वही बातें। लेकिन मेरे बच्चे, उसके बाद सब कुछ बदल चुका होता है, क्योंकि तुम वह नहीं रहे जो उसके चले जाने पर टूट चुके थे। अब तो तुम्हारे आंसू थम चुके हैं। तुम्हारी रातें जाग कर नहीं बीती, बल्कि खुद से लड़ते हुए गुजरी हैं। और इस बार शायद तुम उसे माफ ना कर पाओ, क्योंकि वो नहीं जानता कि उसके जाने के बाद तुमने खुद को कैसे संभाला है। प्रेम में सबसे ज़्यादा हिम्मत तब लगती है प्रिय, जब वो लौट आए और फिर भी तुम खुद के लिए उसे मना कर दो। मेरे बच्चे, जिससे तुम इतना प्रेम करते थे, वो तुम्हारा कभी नहीं हुआ। उसने कहा था कि हमेशा मैं तुम्हारे पास रहूंगा, तुम्हारे साथ रहूंगा, किंतु शायद वो हमेशा सिर्फ उसके जुबान पर था, उसके दिल में नहीं था। शुरू शुरू में उसकी एक मुस्कान तुम्हारी दुनिया को रोशन कर देती थी। उसका एक फोन, उसकी एक शब्द कि तुम कैसे हो, सब कुछ तुम्हारे लिए जादू जैसा था। लेकिन धीरे धीरे उसने तुम्हें जवाब देना बंद कर दिया, हाल पूछना छोड़ दिया, और फिर एक दिन तुम्हें ही छोड़ दिया मेरे प्रिय। पर एक सच तो तुमने भी सीखा होगा, सच्चा प्रेम पाने से नहीं, निभाने से होता है। अगर तुम उसे छोड़कर भी अपनी खुशी की दुआ करते हो, तो तुम उससे प्रेम करते हो। और अगर वो तुम्हारी दुनिया उजाड़ कर भी चैन से जी रहा है, तो यकीन मानो उसने कभी तुमसे प्रेम नहीं किया है। मेरे बच्चे, हर बार किसी का सहारा बनते बनते तुम बहुत टूट गए हो। तुम सबके लिए थे। जब किसी को रात के समय भी बात करनी होती थी, रात में भी तुम्हारा साथ चाहिए होता था। जब कोई रो रहा था, जब किसी को समझने वाला चाहिए था, तब भी तुम थे। लेकिन जब तुम्हारी बारी आई तो सबने मुंह फेरा है। कभी कभी लगता है, क्या तुम सोचते भी हो कभी कभी, क्या मैं इतना काबिल नहीं था कि कोई भी मुझे वैसे ही समझे जैसे मैं सबको समझता रहा? क्या मैं इतना भी खास नहीं हूं कि कोई मुझे भी थाम ले जब मैं बिखरूं? अब धीरे धीरे तुम भी सीख रहे हो मेरे प्रिय, खुद को गले लगाना, क्योंकि असली ताकत दूसरों से नहीं, खुद से मिलने लगती है। अब तुम अपने आप से वादा करो कि तुम अपने सबसे अच्छे दोस्त बनोगे। और हाँ, एक दिन ऐसा आएगा जब तुम भी किसी की पहली जरूरत बनोगे, लेकिन तब तुम खुद से इतना भर जाओगे कि किसी की कमी तुम्हें कमजोर नहीं कर पाएगी। मेरे प्रिय, मेरे बच्चे, तुम क्यों घबराते हो? क्यों किसी के लिए परेशान रहते हो? ऐसे लोगों का त्याग करो जो तुम्हारे बारे में नहीं सोचते हैं, जो तुम्हारी परवाह नहीं करते। उन्हें क्षण भर में त्यागने की हिम्मत रखो। उनके बारे में सोचना बंद करो, अपने बारे में सोचो। बहुत कुछ है तुम्हारे जीवन में खुद को सोचने के लिए। जो लोग तुम्हारी कीमत को नहीं समझ पा रहे हैं, वो एक दिन तुम्हें खोकर जरूर पछताएंगे, लेकिन तुम्हें यह उन्हें दिखाना नहीं है कि वह पछताएं या ना पछताएं। अब जो चले गए हैं उन पर ध्यान मत दो, जो हैं उन पर ध्यान दो, और जो आने वाले हैं
उन पर ध्यान दो। मैं कल फिर आऊँगा, प्रतीक्षा करना मेरे प्रिय। यदि तुम कल भी मेरा संदेश सुनना चाहते हो तो अभी यस टाइप करो। सदैव खुश रहो, कल्याण हो तुम्हारा। ओम नमः शिवाय, शुभ रात्रि।